दोस्तों नमस्कार। ये देखो, ये बड़ा ही प्यारा पावरफुल ये फ्लावर है। ये पर्पल कलर का है और मुझे नहीं लगता कि आपको पता होगा कि ये किस चीज़ का फ्लावर है, क्योंकि ये तो मैंने भी पहली बार ध्यान दी और देखा कि ये क्या है। तो दोस्तों, ये है हमारा शकरकंदी का फ्लावर। तो ये शकरकंदी लगा हुआ है। मैं बाज़ार से शकरकंदी लाई थी, तो बस एक शकरकंदी लगाई थी, जिससे इतना सारा शकरकंदी हो गया। तो जिस दिन मैं इसको निकालूंगी उस दिन दिखाऊंगी। बाकी मैंने देखा कि इसमें फ्लावर भी आता है, ये मुझे नहीं पता था कि शकरकंदी में फ्लावर भी आएगा। तो ये है शकरकंदी का फ्लावर। ये आगे और भी खिलेगा और बड़ा ही प्यारा और सुंदर शकरकंदी का फ्लावर है। ये देखो आप। थैंक यू।